सीताराम दोस्तों, मैं लक्की विश्वकर्मा मोटर इलेक्ट्रिक्स है। ये अपने पास आई है टाटा की पंच पेट्रोल और ये गाड़ी है एडवेंचर एक्सएम। तो इस गाड़ी के अंदर जैसे कि आप डीटीसी देख रहे हैं P0302 सिलेंडर 2 मिसफायर डिटेक्टेड और P0300-92 रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड। इन दोनों डीटीसी को हमने डायग्नोस किया, इसके प्लग वगैरह हर चीज़ हमने चेक की और इस गाड़ी के अंदर सप्लाई इशू है और इसके अंदर ईसीएम की प्रॉब्लम निकली है। तो आपके पास अगर ऐसी कभी गाड़ी आए तो आप इसकी सप्लाई चेक करके और देख सकते हैं इसमें किस तरह की प्रॉब्लम है। इसमें ईसीएम की प्रॉब्लम निकली है और अदर कोई प्रॉब्लम नहीं निकली है। धन्यवाद।